देखिए दोस्तों, आप लोग भी अगर ऐसे एलईडी बल्ब का अगर यूज़ करते हो और अगर वो ख़राब हो गया है, बंद हो गया है, तो आप उसे घर पर ही बड़े आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। देखिए, आप उसे ऐसे खेल लीजिए और एक वायर के ज़रिए उसके आगे से वायर थोड़ा-थोड़ा छील लीजिए और उसको ऐसे चेक कीजिए हर एक लाइट पर ऐसे लगाकर। ये देखिए, हर एक लाइट पे लगा के चेक कीजिए और जिस लाइट पे लगने के बाद में अगर वो लाइट जला चालू हो गया तो समझो वो लाइट ख़राब है। उसमें मार्क कर लीजिए और उसे लाइट निकाल लीजिए और उसके अंदर ऐसा सिल्वर पेपर लीजिए। सिल्वर पेपर को उसी साइज़ का, थोड़ा लाइट के साइज़ का काट लीजिए और उसे बड़ी एकदम अच्छे से उसे चिपका लीजिए। ये देखिए, चिकन टेप से अच्छे से उसे चिपका लीजिए और आपका लाइट बनकर तैयार हो जाएगा।